अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। तो आज जैसा कि हमारे पास एक एलईडी 50 वाट की लाइट है, IP66। तो इस ये लाइट जो हमारी है वो ख़राब हो चुकी है। जैसा कि अंदर आप देख सकते हैं, इसकी एक छोटी सी ये वाली लाइट ये जल गई है। और ये लाइट पट्टी में इस तरह सीरीज़ में लगी होती है इस तरह, तो ये पूरी पट्टी इसकी जो है ना वो जल चुकी है। ये तो ब्लास्ट हुई नज़र आ रही है, और ये दूसरी जो है ये सारी हल्की हल्की ब्लैक हुई हैं, लेकिन ये जली हुई हल्की महसूस हो रही हैं। तो इसमें पानी गया है, बारिश का, ये आप देख सकते हैं। इस लाइट में शायद आपको नज़र आ रहा हो, ये निचले वाले हिस्से में ये देखें पानी इसमें। तो इस पानी की वजह से ये लाइट हमारी काम करना छोड़ गई है। तो इस वीडियो में हम इस लाइट को खोलने का तरीक़ाकार बताएंगे कि इस लाइट को कैसे खोला जा सकता है, इस अंदर वाली स्ट्रिप को कैसे निकाला जा सकता है, ताकि अगर आपने इस लाइट को रिपेयर करना हो तो किस तरह आप रिपेयर कर सकते हैं। तो इसमें मैं इस लाइट को खोलूँगा, तो चाबी होनी चाहिए। इसको 14 नंबर की चाबी लग रही है। तो ये चाबी हम इसको लगा के इसके दोनों नट जो हैं वो खोल लेंगे। ये क्लिप हमारा उतर गया। अब आपने किसी टेस्टर या पेचकस की मदद से इस लाइट का ये बस जो क्लिप लगा हुआ है इसको आपने उतारना है, और तो ये इस तरह आपका क्लिप निकल आएगा। इसी तरह ये दूसरी साइड वाला भी क्लिप जो है वो उतारेंगे हम। तो यहाँ से हम इसको आसानी से उतार सकते हैं। अभी हम इसका जो फ्रंट मिरर है उसको उतारना है। इसके नीचे अक्सर के नीचे सिलिकॉन लगी होती है, तो वो सिलिकॉन वाला मसला आ जाता है। तो फिर हमने इस कटर की मदद से इसको हल्का हल्का साइडों से खाली करना है इस तरह। ये सिलिकॉन आपने निकालनी है हर साइड से। इसकी सारी साइडें इस तरह आपने खाली कर लेनी है आराम से, और इसके बाद हम इसको हल्की सी सपोर्ट देंगे हर साइड से, ताकि ये आराम से उतर सके। यहाँ पे हमने इसकी सिलिकॉन, और ये कोने पे आप देख सकते हैं इसके अंदर सिलिकॉन अच्छी तरह लगी है। लेकिन आपने किसी टेस्टर या नोकदार चीज़ की मदद से एक साइड आपने इसकी यूँ थोड़ी बैंड कर लेनी है, ताकि इसके नीचे जो है कटर वगैरह इस तरह की चीज़ जो है आराम से जा सके। और उसके बाद ये शीशा जो है वो उखड़ना शुरू हो जाएगा। ये देख सकते हैं इसमें से भी पानी भी बाहर आ गया। तो इसकी ये आप देख सकते हैं हर साइड पे सिलिकॉन लगी हुई थी, जिसकी वजह से ये इसके साथ बराबर चिपका हुआ था। तो सिलिकॉन वाला ये हमने अभी ये शीशा हमने इसका अलग कर लिया। आप इस तरह इसको ओपन कर सकते हैं। तरीका है इसको ओपन करने का। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम इसको रिपेयर करना सीखेंगे कि इसको रिपेयर कैसे करते हैं।